हूँ आपका होस्ट ऑयन और आप देख रहे हैं आवर इंडिविजुअल बुक। आज जो प्रोडक्ट आपके सामने है वो है फिलिप्स का BT64 वायरलेस ब्लूटूथ स्पीकर, जिसको मैंने अमेजोन से लगभग 2 दिन हो गए ऑर्डर किया था। आज मुझे ये डिलीवरी मिला है। फिलहाल इसको मैं अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ, बाद में इसका मैं डिटेल्स रिव्यू आपके सामने पेश करूंगा। और भी मैं एक स्पीकर मंगवाया था जो है प्रोटोनिक्स पॉज 2 जी वर्जन 2 मॉडल, उसका भी रिव्यू मैं आपके सामने ज़रूर लाऊंगा। इसको पहले ओपन कर लेते हैं। इसको ओपन करने के लिए हम इसकी ऊपर का जो हिस्सा है पैकेजिंग का वो काट लेते हैं। देखिए, ये रहा फिलिप्स का स्पीकर। मुझे थोड़ा रेड कलर पसंद है तो इसलिए मैंने रेड कलर मंगवाया है। तो ये देखिए बिल्कुल पैकिंग है। इसके बारे में मैं आपको सारी जानकारी दूंगा। पहले मैं जो बॉक्स के ऊपर जो कंपनी ने इंस्ट्रक्शन दिया है वो मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए इसमें ये जो बॉक्स है फिलिप्स का देख सकते हैं, ऊपर में सबसे लिखा गया है ग्रेट साउंड वायरलेसली, और यहाँ पे 4 आवर आप देख सकते हैं। ये 4 आवर चार्ज को बनाए रख सकता है और इसके अंदर एक स्ट्रैप भी है जिसकी मदद से हैंग कर सकते हैं, और इसके इनबिल्ट माइक भी है। तो यहाँ पे कुछ नहीं लिखा गया है, बस ब्लूटूथ इनेबल है, ये लोगो में लिखा गया है। और पीछे की बैक सेक्शन में इसके बारे में डिटेल्स में लिखा गया है मल्टीमीडिया स्पीकर प्रोडक्ट कोड। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, जो BT64 में बोल रहा था, ये पूरा इसका प्रोडक्ट कोड है BT64R/94। और यहाँ पे क्वांटिटी 1 लिखा गया है। और यहाँ पे एक स्पीकर, एक देखिए अब देख सकते हैं, एक स्पीकर, एक केबल स्टीरियो, एक USB और एक स्ट्रैप। ये चीज़ इसके है। इसका MRP है 1999, मगर मुझे ये अमेजोन की ग्रेट इंडियन सेल में सिर्फ 1099 यानी 1099 में मुझे ये मिला है। और ये प्रोडक्ट इंपोर्ट हुआ है नवंबर 2060 में। इसका जो वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी ये सब लिखा गया है, आप चाहे तो उसको थोड़ा पॉज करके देख लेना। इसके बारे में और कुछ मैं नहीं बोलूँगा, इसको बस अनबॉक्सिंग करूँगा। फिलहाल एक चीज़ मैं बोल दे रहा हूँ, अमेजोन में अगर आप JBL और फिलिप्स की प्रोडक्ट खरीद रहे हैं तो इसका कोई रिप्लेस नहीं होता। अगर कोई प्रॉब्लम हो जाए, मेरे स्पीकर में कोई साउंड का दूसरे किसी वजह से कोई प्रॉब्लम हो जाए, मुझे फिलिप्स की कस्टमर केयर से बात करना पड़ेगा। अमेजोन इसके लिए कोई जिम्मेदार नहीं रहेगा। ये पॉइंट को आप ध्यान में रखिएगा। फिलिप्स और JBL के लिए फिलहाल मैंने देखा है, और बाकी जो स्पीकर है उसमें 10 से 15 डेज का रिप्लेसमेंट वारंटी मिलता है। ठीक है, इसको हम खोल लेते हैं। यहाँ पे खोलने के लिए यहाँ पे ऊपर ऊपर में एक पैकेट दिया गया है, देख सकते हैं, और कुछ नहीं है यहाँ पे। बस आपको यहाँ से इसको काटना पड़ेगा। कैसे, थोड़ा ध्यान दीजिए। बस इस ऐसे करते ही ये ऊपर का हिस्सा खुल जाएगा और आसानी से आप स्पीकर को रिमूव कर सकते हैं। ये बिल्कुल हार्ड पैकेजिंग है, आप देख सकते हैं। फिलहाल इसको हम खोल लेते हैं। नीचे का भी हिस्सा है, इसको भी हम खोलने की कोशिश कर लेते हैं। अब देख सकते हैं, मैं दोनों तरफ से इसको खोल दिया। ऊपर का जो रैपर है उसको मैंने काट दिया और ये स्पीकर को मैं बाहर कर लिया। बाहर करते ही स्पीकर बाहर आ गया, देख सकते हैं। ये रहा इसका स्पीकर। इसका जो मेज़रमेंट है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। मेरे हाथ के हिसाब से इतना है, मगर इसका मेज़रमेंट मैं आपको दिखाऊंगा। इसको पहले हम साइड में रखते हैं, और इसके अंदर जो बोला गया है कंपनी की तरफ से, ये है वो है स्ट्रैप है, वो चीज़ ठीक ठाक है कि नहीं ये मैं पहले देख लेती हूँ। ये रहा इसका बॉक्स। बॉक्स में आपको क्या कुछ मिलता है। पहला बोला जो हैंगिंग स्ट्रैप, इसको आप आसानी से इसकी मदद से यहाँ पे फिट करके हैंगिंग कर सकते हैं। दूसरा, यह रहा इसका USB टू नैनो USB केबल। इसकी मदद से आप चार्ज कर सकते हैं। रेगुलर जो मोबाइल चार्जर होता है 5 वोल्ट 2 एम्पेयर या 1 एम्पेयर जो भी हो, उससे आप चार्ज कर सकते हैं। यह है
ऑक्सिलरी केबल। और इस स्पीकर का सबसे खास बात है ये मेमोरी कार्ड को भी सपोर्ट करता है और इसमें इनबिल्ट एफएम भी है। इसके बारे में मैं और डिटेल्स में बताऊंगा। पहले स्पीकर का जो फिजिकल लेंथ है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। बेहतर मेजरमेंट के लिए मैं इसका, अब मेरे पास एक टेप है, टेप की मदद से मैं आपको दिखा देती हूँ ये लेंथ में कितना है। देखिए ये इंची है, आप देख सकते हैं ये लगभग 4.1 इंची या 2 इंची के आसपास है ये इसका लंबाई। और ऊपर से अगर हम देखें तो इसका हाइट है, आप देख सकते हैं लगभग 2 इंची, यानी 4/2 इंची इसका है। और इसका जो साइड का जो पूरा ड्रिल है आप देख सकते हैं ये रबर मटेरियल्स का है, एक हार्ड रबर, जो रबर हम डस्टिंग करने के लिए यूज़ करते हैं, पेंसिल डस्टिंग करने के लिए वो हार्ड रबर की मटेरियल से बना है। और ये जो बेजल है ये मेटल का है और फिलिप्स का लोगो यहाँ पे कलर में दिया गया है। फिलहाल इस वीडियो में और कुछ नहीं बताऊंगा मैं, इस वीडियो में इतना ही, जस्ट अनबॉक्सिंग वीडियो था। इसके बारे में और कुछ जानना है तो मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए। मैं इसका डिटेल्स रिव्यू और इसके साथ दूसरे इसी बजट की स्पीकर के साथ कंपैरिजन वो भी मैं करूंगा। आप देखते रहिए आवर एंड यूजर बुक। वीडियो को अच्छा लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक जरूर करना। इसके बारे में जितना भी डिटेल्स जानकारी है वो मैं ऊपर जो कार्ड है नीचे डिस्क्रिप्शन है वहाँ पे दे रहा हूँ, आप थोड़ा देख लेना। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जितना भी आपके मन में सवाल आ रहा है आप नीचे आप कमेंट सेक्शन में दे दीजिए, मैं रिव्यू के दौरान इसका आंसर आपको दे दूंगा। मैं आयन आपसे विदा लेती हूँ, हम फिर मिलेंगे बहुत जल्दी ऐसे किसी वीडियो लेके। नमस्कार।